Hello everyone, I am Dr. Rinku Gupta. Today, my lecture on abnormal molecular mass. Normally, what do you mean abnormal molecular mass? Suppose, NaCl dissolve in water. What happens? When we dissolve NaCl in water, like in aqueous solution, it dissociates in Na plus ion and Cl minus ion. Okay? Same way, when benzoic acetic acid dissolves in benzene, what happened there? Acetic acid exists in dimer form. Its two molecules, due to intermolecular hydrogen bond, exist in this form, like we can draw structure. It is the example of intermolecular hydrogen bond, like that, in this way. Okay, due to hydrogen bond exist dimer form. Is it clear? Means two molecules milke ek molecule jaise behave karenge. It like dimerization. This process is called dimerization. So such type of solute which are dissociate and associate in the solution. In these cases, what happened? Colligative properties will be changed. Because of, we know very well, colligative properties depend on number of solute particles, is irrespective their nature. But when solute dissociate, number of particles increases. When solute associate, number of particles decreases. Suppose we add here, take here one mole. But how many? Suppose 100% association ho raha hai. So how many moles exist in solution? Half mole. Okay. Here we are taking one mole. But number of molecules increases. Here we get two moles in the solution. Or we know these formulae which we derived it. In colligative properties on the basis of solutes are not volatile, solutes are not dissociate, not associate. If we are adding one mole, the solution mein solute ka number one mole hi hoga. Okay, no change in the number. But we think like electrolytes when dissolved in water and some acids which are exist in dimer form in organic solvent like in benzene. So due to this, molecular mass observed by colligative properties are different from their expected or normal value. Okay, due to what is the, so this molecular mass, which one is different from their expected or their normal values, this molecular mass of solute is called abnormal molecular mass. So we can say when solute associate and dissociate, their molecular mass either higher or lower than from its expected or normal value, this molecular mass is called abnormal molecular mass. हम ऑलरेडी ये बता चुके हैं ना कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के पीछे हमारा एम क्या है, टू फाइंड आउट मॉलिक्यूलर मास ऑफ द सॉल्यूट. बट इन केसेस जब सॉल्यूट हमारा डिसोसिएट हो रहा है और एसोसिएट हो रहा है, उस केस में हमारे ये फॉर्मूले एप्लीकेबल नहीं है. बिकॉज ऑफ, या हम ये मान के चल रहे हैं कि हमारा नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट में जो ऐड कर रहे हैं वही है, कोई चेंज नहीं हो रहा है. सोल्यूट इज नॉट एसोसिएट और नॉट डिसोसिएट. ओके, बट प्रैक्टिकली इट इज डिफरेंट. जब आप इलेक्ट्रोलाइट को वाटर में डिसोल्व करेंगे और इवन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, तो हाउ मेनी टाइम्स नंबर ऑफ आइंस फॉर्म्ड, नंबर ऑफ आइंस प्रेजेंट इन द फॉर्मूले. सपोज NaCl, देयर आर टू आइंस, Na plus 1 ion and 1 is Cl minus. So there are 2 ions formed. But suppose if I take magnesium chloride, it formed 3 ions.
वन इज मैग्नीशियम एंड टू आर क्लोराइड आइंस। तो यहाँ पे आपके जो नंबर ऑफ आइंस है वो आपके एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ आइंस से ज्यादा हो रहे हैं, और कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज ओनली डिपेंड्स नंबर्स, देयर डजंट मैटर कि Na+ आइन है या Cl- आइन है या NaCl है, इट डजंट मैटर, यह नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स पे आपकी कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज डिपेंड कर रही है। तो दीज फॉर्मूले में आपको कुछ इंप्रूवमेंट करना पड़ेगा, वे कब, जब सोल्यूट आपका डिसोसिएट और एसोसिएट हो रहा है। ओके, तो फॉर दिस वॉन्टॉप इंट्रोड्यूस्ड ए न्यू टर्म, इट इज कॉल्ड वॉन्टॉप फैक्टर फॉर सच टाइप ऑफ सोल्यूट विच आर डिसोसिएट एंड एसोसिएट इन द सोल्यूशन। इज इट क्लियर? और एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास किसका आएगा, जो सोल्यूट आपके डिसोसिएट और एसोसिएट हो रहे हैं, जो डिसोसिएट हो रहे हैं उनके एक्सपेक्टेड से कम आएंगे और जो एसोसिएट हो रहे हैं उनके एक्सपेक्टेड से ज्यादा आएंगे। ओके, तो फॉर दिस वॉन्ट ऑफ इंट्रोड्यूस ए न्यू टर्म वॉन्ट ऑफ फैक्टर। ओके, दिस वन इज द आई, इट इज इंपॉर्टेंट वेन सोल्यूट डिसोसिएट और एसोसिएट इन द सोल्यूशन। For such type of solute, in this formula, introduce these terms. When no change in solute, I value is 1. Okay? जब आपका solute का dissociate भी नहीं हो रहा है, association भी नहीं हो रहा है, no dissociation और no association. Okay? और सोल्यूट का नेचर तो हमने पहले ही कंसीडर किया है, सोल्यूट शुड बी नॉन वोलेटाइल। ओके, तो इन दिस टाइप ऑफ सोल्यूट्स आई वैल्यू इज 1, लाइक दैट व्हेन वी ऐड ग्लूकोज इन द वॉटर, ग्लूकोज इज नॉट डिसोसिएट और इज नॉट एसोसिएट इन द सोल्यूशन, ग्लूकोज है यूरिया। तो सच टाइप ऑफ सोल्यूट्स के लिए जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज है वो हम इन फॉर्मूले से जो निकालेंगे, और जो ऑब्जर्व कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज और जो हम ये कैलकुलेट करेंगे कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज वो था सेम, वेन सोल्यूट नो डिसोसिएट नो एसोसिएट। इज इट क्लियर? बट इन केस ऑफ वेन वी एड इलेक्ट्रोलाइट्स इन द वॉटर, दीज इलेक्ट्रोलाइट डिसोसिएट इन द वॉटर, वेन एसिटिक एसिड प्रेजेंट इन द बेंजीन, एसिटिक एसिड एग्जिस्ट इन बेंजीन इन डाइमर फॉर्म, टू मॉलिक्यूल्स विद इंटरमोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड existing dimer form. तो for such type of solute I value will be change. Okay? If I, we can be defined. What is I? I is the number of, it is the ratio of number of observed particles of solute divided by number of theoretical particles of solute. Okay? What do you mean? Number of observed particles means we take NaCl, suppose, तो NaCl solution में जाके आपके two particles बना देंगे. It is the observed particles number. बट थ्योरिटिकली वी एड वन मॉलिक्यूल तो वी एज्यूम ओनली वन, बट एक्चुअली इट फॉर्म्ड आफ्टर डिसोसिएशन, तो वी कैन से नंबर ऑफ ऑब्जर्व पार्टिकल्स आफ्टर डिसोसिएशन और एसोसिएशन डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ पार्टिकल्स बिफोर डिसोसिएशन और एसोसिएशन। तो वी कैन ऑल्सो बी राइट नंबर ऑफ पार्टिकल्स, it is the ratio of number of particles of solute after dissociation, if dissociation wali nature ka hai to after dissociation, or association wali nature ka hai to after association, and it is the ratio of number of particles after dissociation or association or to the number of particles, the number of solute after
नॉट आफ्टर, आफ्टर तो हमने ऊपर लिखा है के बिफोर डिसोसिएशन और एसोसिएशन. ओके, इज इट क्लियर? तो व्हाट इज आई? आई इज ए वन टू फैक्टर. इट इज द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ पार्टिकल्स आफ्टर डिसोसिएशन और एसोसिएशन टू द बिफोर डिसोसिएशन और एसोसिएशन. ओके, वेन नो चेंज इन पार्टिकल्स तो आई वैल्यू इज वन. बट सपोज पार्टिकल नंबर ऑफ पार्टिकल इंक्रीजेस, वेन इट इंक्रीजेस वेन सोल्यूट डिसोसिएट. तो वेन सोल्यूट डिसोसिएट आई वैल्यू इज मोर देन वन. ओके, आई वैल्यू मोर देन वन वेन सोल्यूट नेचर इज डिसोसिएबल, वेन सोल्यूट डिसोसिएट. ओके, लाइक इलेक्ट्रोलाइट इन वॉटर. I value is less than 1 when solute nature is association nature, when solute is association. Okay, due to association of solute molecules, number of particles decreases. Is it clear? When no change in solute state numbers, so we say I value is 1, like जैसे हमारे normal formula है. But when solute nature is either is dissociable or associable, in these cases we introduce I value to get colligative properties equal to observed values. Okay, so we can also define I in one top factor. Also we can calculate observed colligative properties to the observed colligative properties to the calculated colligative properties. Okay, like from these formulae, on the basis of assumed solute, no change in solute numbers, we are adding suppose n number of solute particles, so in solution only exist n number. These observed from these formulae are called calculated, and practically we observed colligative properties. Its ratio, if are same, so we can say I value is 1. But if observed value is more than calculated value, it means solute dissociate in the solution, number of particles increases. If observed value is less than calculated value, it means solute associate. It means number of particles, because of we know, you keep in your mind one thing, colligative properties depends on number of particles. If particles increases, colligative properties increases, like the lowering of vapor pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point and osmotic pressure. Okay, when number of solute particles increases, these properties increases. Okay, observed colligative properties to the calculated colligative properties ratio is called one top factor. Okay, I is equal to, we can also write delta P, lowering in vapor pressure observed upon delta P theoretical or calculated, or delta TB observed upon delta TB theoretical, or delta TF observed upon delta TF theoretical, or in respect to osmotic pressure, pi observed to pi theoretical. Okay, suppose in question given out this solution, osmotic pressure is this, and we calculate from this formula it is theoretical, and observed from practically we observed,
दिस रेशियो इज कॉल्ड वॉल्टॉक फैक्टर. ओके, नाउ वी टेक रिलेशन बिटवीन मोलार मास. वी सी हियर इन दिस फॉर्मूले मोलार मास ऑफ सॉल्यूट इनवर्सली रिलेटेड टू द कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज. ओके, तो आई हाउ रिलेटेड टू ऑब्जर्व और थ्योरिटिकल मोलार मास. ऑब्जर्व मीन्स एक्चुअली इन विच फॉर्म सोल्यूट एग्जिट इन द सोल्यूशन. ओके, एंड थ्योरिटिकल मीन्स एक्चुअल जो एक्सपेक्टेड होना चाहिए आपका दैट वैल्यू. तो वी कैन राइट मोलार मास ऑफ सोल्यूट, मोलार मास ऑफ सोल्यूट. तो ये आपका ये ऑब्जर्व थ्योरिटिकल है, यहां पे थ्योरिटिकल अपॉन ऑब्जर्व होगा मोलार मास ऑफ इट इज आई जो रेशियो है. अगर आपका सोल्यूट डिसोसिएट होने वाला है तो आपका मोलार मास ऑब्जर्व वाला मोलार मास कम हो जाएगा, और एसोसिएट वाला है तो आपका मोलार मास जो ऑब्जर्व वाला है वो इंक्रीज हो जाएगा. अकॉर्डिंग दैट डाइमर बना रहा है तो मोलार मास ट्वाइस हो जाएगा, लाइक दैट. इज इट क्लियर? तो सच टाइप ऑफ सोल्यूट विच आर डिसोसिएट एंड एसोसिएट इन द सोल्यूशन, इन दिस केस वी इंट्रोड्यूस ए वॉल्टॉक फैक्टर इन दिस फॉर्मूले टू गेट इक्वल वैल्यू और कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज टू द ऑब्जर्व वैल्यू. ओके, तो इन दैट केस जब आपका अगर आप इसी फॉर्मूले से निकालेंगे तो ये कैलकुलेटेड वैल्यू होगी. ओके, और जब आप इसमें आई इंट्रोड्यूस कर देंगे तो इट बिकम्स ऑब्जर्व वैल्यू के इक्वल हो जाएगा. ओके, तो सोल्यूट के लिए इलेक्ट्रोलाइट्स अगर है, और नॉर्मली जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं लाइक आपके NaCl है, MgCl2 है, AlCl3 है, इनके लिए अगर हम आई की वैल्यू देखें तो आई वैल्यू क्या होती है? इज इक्वल टू नंबर ऑफ आयंस फॉर्म्ड फॉर दिस नंबर ऑफ आयंस प्रेजेंट इन देयर फॉर्मूला, आयनिक फॉर्मूला लाइक दैट. For NaCl, what is the, it is strong electrolyte, means strong electrolyte means 100% dissociation. So such type of electrode for them alpha is 100%. So I value is number of ions equal to number of ions present in the their ionic formulae. Okay, here I value is 2, like for MgCl2, I value is 3. For AlCl3, I value is 4. Like, one is aluminium ion and 3 chloride ion. So, we can calculate I value. But condition kya honi chahiye? Degree of dissociation is 100%. Okay? But suppose degree of dissociation is not 100%. Like, we take acetic acid in water. It is weak electrolyte, weak acid. It is not completely ionized. So, such type of सोल्यूट विच आर नॉट डिसोसिएट 100%, आयोनाइज्ड 100% इन द सोल्यूशन, वी कैन ऑल्सो डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन ऑल्सो कैन बी कैलकुलेट, या फ्रॉम डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन वी कैन ऑल्सो कैलकुलेट आई वैल्यू फॉर दैट. हाउ कैन वी कैलकुलेट डिग्री ऑफ व्हेन सोल्यूट डिसोसिएट. ओके, इसके लिए हम कंडीशन अप्लाई करेंगे टू फाइंड आउट आई वैल्यू व्हेन सॉल्यूट डिसोसिएट इन द सॉल्यूशन, और अल्फा इज नॉट 100%. इज इट क्लियर? वी टेक एग्जांपल लाइक एबी इलेक्ट्रोलाइट. ओके, हम एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइट ले रहे हैं जिसमें दो आयंस है. ओके, तो नाउ ये एट इक्विलिब्रियम आयोनाइज होके अगर इसका एक मॉलिक्यूल आयोनाइज होता है तो A+ बनेगा और 1 B- बनेगा इफ इट्स वन मॉलिक्यूल आयोनाइज्ड. ओके, तो सपोज वी टेक वन मोल, है ना, वन मोल में से अल्फा पार्ट, अल्फा इज द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल विच डिसोसिएट, फ्रैक्शन ऑफ मोल्स विच वन इज डिसोसिएट इन टू आइंस. फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट इट इज 100%.
बट फॉर वीक इलेक्ट्रोलाइट इट इज नॉट इक्वल टू 100%. ओके, तो सपोज इट्स अल्फा पार्ट डिसोसिएट, तो हाउ मेनी आयंस फॉर्म? अल्फा आयन इसके बनेंगे और अल्फा आयन इसके बनेंगे. इज इट क्लियर? और सपोज टू के अलावा अगर ज्यादा आयंस होते आपके आयनिक कंपाउंड में, तो उस केस में आपके एन अल्फा हो जाते. अभी टू अल्फा हो रहे हैं, अगर थ्री होते तो थ्री अल्फा, फोर होते तो फोर अल्फा. बट वी टेक एग्जाम्पल बाई ए इलेक्ट्रोलाइट विच हैज टू आइंस. ओके, तो वी बिफोर डिसोसिएशन, सपोज इलेक्ट्रोलाइट का अगर डिसोसिएशन नहीं होता, बिफोर डिसोसिएशन हाउ मेनी आइंस? वन मोल. यस ना, बिफोर डिसोसिएशन वी टेक वन मोल सोल्यूट. बट आफ्टर डिसोसिएशन क्या हो गया? हमने तो एड कितना किया था? वन मोल. बट आफ्टर डिसोसिएशन व्हाट हैपेंड? अल्फा पार्ट ऑफ कंपाउंड इज डिसोसिएट एंड वी गेट टोटल नंबर ऑफ आयंस ड्यू टू डिसोसिएशन ऑफ अल्फा पार्ट, वन माइनस अल्फा प्लस अल्फा प्लस अल्फा. ये टू आयंस फॉर्म्ड, सो टू अल्फा वी आर एडिंग. ओके, तो आफ्टर डिसोसिएशन हाउ मेनी आयंस फॉर्म्ड? वन प्लस अल्फा. तो व्हाट इज द आई वैल्यू? आई वैल्यू इज द सिंपल, आई इज इक्वल टू, ऑलरेडी हमने फॉर्मूला भी देखा है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स आफ्टर डिसोसिएशन टू द नंबर ऑफ पार्टिकल्स बिफोर डिसोसिएशन. इट इज द रेशियो ऑफ आई. वी कैन राइट वन प्लस एल्फा डिवाइडेड बाई वन. ओके, दिस फॉर्मूला यू रिमेंबर, दिस फॉर्मूला फॉर वेन इलेक्ट्रोलाइट यस सोल्यूट हैविंग टू आइंस. इज इट क्लियर? तो और अगर एन नंबर ऑफ आइंस एम आइन फॉर्म, तो वी हियर एडिंग वन प्लस एम एल. ओके, अकॉर्डिंग दैट वी कैन कैलकुलेट आई वैल्यू वेन सोल्यूट डिसोसिएट इन द सोल्यूशन. इफ वी नो आई, तो वी कैन बी कैलकुलेट अल्फा. तो हम आई की वैल्यू से डिग्री ऑफ डिसोसिएशन ऑफ दैट सोल्यूट इन द सोल्यूशन वी कैन ऑल्सो से अबाउट दिस. ओके, नाउ सेकेंड वन वी टेक वेन सोल्यूट इज एसोसिएट. इज इट क्लियर? और जो सोल्यूट आपका एसोसिएट होगा उसमें बेस्ट एग्जाम्पल है एसिटिक एसिड इन बेंजीन. जब आप एसिटिक एसिड को वॉटर में लेंगे, तब तो एसिटिक एसिड के नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज हो जाएंगे ड्यू टू पार्शियली आयनाइजेशन ऑफ एसिटिक एसिड इन वॉटर. बट वेन वी टेक एसिटिक एसिड इन द बेंजीन, तो इट एग्जिस्ट इन डाइमर फॉर्म. तो वॉट फ्रैक्शन ऑफ एसिटिक एसिड एग्जिस्ट इन डाइमर फॉर्म? 100% है, तो अल्फा की वैल्यू 100%. अब सपोज इट इज नॉट 100%, तो अल्फा वैल्यू इज नॉट 100%. ओके, तो सेम वे सपोज यू राइट टॉपिक स्टूडेंट्स, वेन सोल्यूट, सेकेंड कंडीशन इज वेन सोल्यूट इज एसोसिएट. ओके, एसोसिएट के केस में आपके नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स इन द सोल्यूशन डिक्रीजेस. ओके, नाउ वी टेक सपोज टू मॉलिक्यूल्स मिलके एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं आपके. ओके, इनिशियली वी वे टेक वन मोल ऑफ सोल्यूट. ओके, बट इसमें से अल्फा पार्ट आपका क्या हो रहा है? एसोसिएट हो रहा है. और अल्फा पार्ट एसोसिएट हो गए, ए टू के कितने मॉलिक्यूल बनाएगा? जैसे टू मॉलिक्यूल मिलके अगर एक बनाते हैं, तो अल्फा मॉलिक्यूल मिलके कितने नए मॉलिक्यूल बनाएंगे? अल्फा बाय टू. ओके, वहां पे हमने टू अल्फा किया था, अल्फा प्लस अल्फा टू बना रहे थे, तो बट यहाँ टू मिलके एक बना रहे हैं, यानी सोल्यूट हमारा क्या हो रहा है यहाँ पे? डाइमराइज. ओके, डाइमराइज मीन्स वेन टू मॉलिक्यूल्स मिलके एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं. इज इट क्लियर? तो सेम वे बिफोर एसोसिएशन वी आर टेकिंग वन मोल, बट आफ्टर एसोसिएशन हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स ऑफ सोल्यूट, हाउ मेनी मोल्स ऑफ सोल्यूट प्रेजेंट इन द सोल्यूशन इज इक्वल टू वन माइनस एल्फा प्लस एल्फा बाई टू. क्योंकि इस एल्फा से कितने बन रहे हैं? एल्फा बाई टू, क्योंकि टू मॉलिक्यूल्स मिलके एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं. ओके, जब एक टू एल्फा मॉलिक्यूल्स अगर किसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं? डाइमराइजेशन में, तो हाउ मेनी न्यू मॉलिक्यूल्स फॉर्म्ड? अल्फा बाई टू. ओके, तो नाउ हियर आई वैल्यू इज नंबर ऑफ
ऑब्जर्व्ड पार्टिकल्स या नंबर ऑफ पार्टिकल्स आफ्टर एसोसिएशन नंबर ऑफ पार्टिकल्स इज इक्वल टू 1 माइनस एल्फा प्लस एल्फा बाई 2. तो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स व्हेन सॉल्यूट डाइमराइज देयर कंडीशन इज बिकॉज वी डिवाइड बाई 2. वाई? बिकॉज 2 मॉलिक्यूल्स फॉर्म 1 मॉलिक्यूल. ओके, तो माइनस एल्फा प्लस एल्फा बाई 2 माइनस एल्फा बाई 2. तो हियर इन केस ऑफ डिसोसिएशन वी आर एडिंग इन 1 प्लस एल्फा लाइक दैट व्हेन 2 पार्टिकल्स फॉर्म्ड व्हेन 1 मॉलिक्यूल ऑफ सॉल्यूट डिसोसिएट. बट हियर व्हेन मॉलिक्यूल डाइमराइज तो वी आर सब्ट्रैक्ट फ्रॉम नंबर ऑफ मोल्स. ओके, तो हियर वी कैलकुलेट आई इज इक्वल टू नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स आफ्टर एसोसिएशन 1 माइनस एल्फा बाई 2 डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ पार्टिकल्स बिफोर एसोसिएशन इज 1. तो फ्रॉम दिस फॉर्मूला वी ऑल्सो कैल्ड डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन और बॉन्ड ऑफ फैक्टर फॉर सॉल्यूट विच एसोसिएट. ओके, तो इन केस व्हेन सॉल्यूट इज एसोसिएट आई वैल्यू इज लेस देन 1. व्हेन सॉल्यूट एसोसिएट आई वैल्यू इज लेस देन 1. व्हेन डिसोसिएट आई वैल्यू इज मोर देन 1. ओके, तो वी कैन टेक एग्जांपल लाइक इनिशियली आई से व्हेन वी टेक इक्वल नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशन सेम लाइक 0.1 mg ग्लूकोज 0.1 mg these are aqueous solution we are taking and NaCl 0.1 mg AlCl. okay, question ask in exam which solution boiling point is maximum, which solution freezing point is minimum, which solution osmotic pressure is maximum. Okay, such type of question ask before want of factor we can say simply all are having same concentration, it means all are having same colligative properties. But here we see glucose does not dissociate or associate in the water, but NaCl and AlCl3 both are strong electrolytes. These electrolytes associate in the water. NaCl formed twice. Okay, here concentration of 0.2 mg. Okay, because 0.1 mg dissociate into 0.1 mg NaCl, Na plus ion, 0.1 mg Cl minus ion. And same way, it dissociate in 4 ions, so its concentration becomes 4 times 0.4 mg in the solution. Okay, so which has maximum colligative properties? Solute jiske number of particles more, which has more colligative properties. Okay, so there if we observe delta TB, elevation in boiling point maximum kis pe hoga? Elevation in boiling point maximum hoga aapka AlCl3 mein, usse kam NaCl mein, and क्योंकि इसके नंबर ऑफ पार्टिकल्स में तो कोई चेंज नहीं हो रहा आपका, तो ग्लूकोज का मिनिमम. इज इट क्लियर? तो इलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट मैक्सिमम इन AlCl3, तो इट मीन दिस सॉल्यूशन बॉइलिंग पॉइंट इज मैक्सिमम. ओके, सेम वे डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट की बात करें हम, तो इट ऑल्सो सेम ऑर्डर बिकॉज दीज आर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, इट ऑल्सो हैविंग सेम ऑर्डर. बट इफ आस्क इन एग्जाम Which solution has maximum freezing point? Okay, so your order will be reversed because here depression in freezing point maximum in this. Okay, so freezing point maximum kiska hua? Jab aap solute add karte hai, to aapka freezing point decreasing order mein jata hai. Okay, depression hota hai freezing point mein. To maximum kiska hoga? Jisme solute particles minimum honge. सॉलिड पार्टिकल बढ़ने के साथ, तो इट मींस इफ आस्क अबाउट फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ द सॉल्यूशन, तो ये तो सेम ऑर्डर होगा बट फ्रीजिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या हो जाएगा आपका? फ्रीजिंग पॉइंट मैक्सिमम होगा आपका ग्लूकोज का और मिनिमम होगा आपका एल्यूमिनियम क्लोराइड का. तो स्टूडेंट्स आपको ये ध्यान रखना है कि वो टास्क इन एग्जाम
इफ डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट पूछा है तो आपका ऑर्डर नंबर ऑफ पार्टिकल्स के साथ इंक्रीज होगा, बट विच सॉल्यूशन हैज मैक्सिमम फ्रीजिंग पॉइंट तो वो आपका रिवर्स ऑर्डर में हो जाएगा. ओके, तो दिस वन इज द इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज, वन टॉप फैक्टर, बिकॉज ड्यू टू एसोसिएशन ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स एंड डिसोसिएशन ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स, मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट, ऑब्जर्व मॉलिक्यूलर मास इज डिफरेंट फ्रॉम एक्सपेक्टेड एंड नॉर्मल वैल्यू. ओके, होप सो यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू, हैव अ नाइस डे.